दर्द की दवा का ही दर्द मेहमान हो गया। इतना तो बड़ा भी नहीं था शहर तुम्हारा, जितना मैं बदनाम हो गया। नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। कुछ पंक्तियां आपकी नजर करना चाहूंगा, उम्मीद है आपको पसंद आएंगी। मुश्किल से छूटती है आदत ख्वाब देखने की, थक हार कर सोना सबके बस की बात नहीं। बुलाकर बैठ गए हैं खामोश, पत्थर से लगते हैं। जवाब जिनसे लेना था वो खुद सवाल से लगते हैं। आंधियों में बेचैन सा बैठा है, पत्थर का क्या है जो इसमें खोता है। आंधियों में बेचैन सा बैठा है, पत्थर का क्या है जो इसमें खोता है। इतना तो नहीं था ये दिल पुराना तुम्हारा, इतना तो नहीं था ये दिल पुराना तुम्हारा। फिर क्यों ये टूटा सा लगता है। आखिरी शब्द जो सुनाए गए थे, अच्छे तैराक ही रहेंगे इस समंदर में। बाकियों को ले डूबेगी ये आशिकी बताया गया था। बाकियों को ले डूबेगी ये आशिकी बताया गया था। एक आखिरी शेर आप सभी के लिए। जमाना बदलता है, हाथ की लकीरें नहीं। जमाना बदलता है, हाथ की लकीरें नहीं। मेहनत से बदलती है ये जिंदगी, मेहनत से बदलती है जिंदगी। बात यहाँ किस्मत की नहीं। दोस्तों, अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, ताकि नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।